दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि आसमान की तरफ फायर की गई गोली जमीन पर वापस आती है या नहीं। दोस्तों, आमतौर पर किसी बुलेट की अधिकतम स्पीड 1000 से 2000 मीटर प्रति सेकंड तक होती है, जबकि विज्ञान कहता है कि यदि कोई वस्तु 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से पृथ्वी से छोड़ी जाए तो वो लौटकर धरती पर कभी नहीं आएगा, जिसे पलायन वेग कहते हैं। क्योंकि पलायन वेग का मान 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड होता है और गोली का वेग 1 से 2 किलोमीटर प्रति सेकंड तक ही होता है। इस हिसाब से आप कह सकते हैं कि फायर की गई गोली निश्चित ही लौटकर जमीन पर आएगी। दोस्तों, ये जानकारी यदि अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना।